फिर से कफ सिरप और उससे बच्चों की मौत। मध्य प्रदेश और राजस्थान में 14 से ज्यादा बच्चों की जानें जा चुकी हैं और इसकी सबसे बड़ी दिक्कत है वही पुराना जहर डाई इथाइलिन ग्लाइकोल। एमपी और राजस्थान में बच्चों को दिए गए कफ सिरप के सैंपल्स टेस्ट हुए। पहले तो बोला गया कि सब सेफ है, लेकिन बाद में तमिलनाडु के ड्रग रेगुलेटर्स ने कंफर्म किया कि इन सिरप में डीईजी मिला है, वो भी डेंजरस लेवल पर 46%, जबकि अलाउड 0.1% होता है। डीईजी यानी डाई इथाइलिन ग्लाइकोल एक इंडस्ट्रियल केमिकल है जो एंटी फ्रीज और पेंट इंडस्ट्रीज में यूज होता है। अगर गलती से ये सिरप में मिल जाए तो ये किडनी और नर्वस सिस्टम को डैमेज कर सकता है और बच्चों के लिए तो ये छोटी सी क्वांटिटी भी मौत का कारण बन सकती है। फार्मा कंपनी सिरप बनाते वक्त एक केमिकल यूज करती है, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, जो कि सेफ होता है, लेकिन अगर सप्लायर डुप्लीकेट या कंटामिनेटेड वर्जन दे दे तो डीईजी मिक्स हो जाता है और अगर क्वालिटी चेक में ये गलती पकड़ी नहीं गई तो रिजल्ट आप समझ ही सकते हैं। 2022 में गाम्बिया में भी इंडियन कफ सिरप की वजह से वहां पर बच्चों की जानें गई, जिसके बाद एक्सपोर्ट्स रूल्स को टाइट भी किया गया। पर लगता है सिस्टम में अभी भी लीकेज है। 39 साल पहले मुंबई में भी ऐसा हुआ था और उस वक्त भी डीईजी विलन था।